फाइनली हम आ चुके हैं स्टेशन पे, जहाँ पे ये ट्रेन चलेगी। ये छोटी छोटी पटरियां आपको दिखाई दे रही होंगी। अब देखिए यहाँ से नजारा, वाह, शानदार। अरे बहुत बढ़िया। अरे पटरी के ऊपर चलो, पटरी के ऊपर। ये गाड़ी संख्या 5259 और 5259 के यात्रियों को निवेदन है कि काउंटर नंबर 1 पर संपर्क करें। ट्रेन का अनाउंसमेंट तो हो चुका है, देखते हैं। हमारा नंबर इसमें है नहीं है। फोन तो कर सकते हैं, इसलिए इसमें ऐसा है। बस 2 डिब्बे वही रोक दिया। जी गाड़ी आ रही है, हटो, दूर हटो। रोक दो। चलो चलो, पियो आगे नहीं है। चलो आगे, यहाँ से चलेंगे। चलो चलो सही, यहाँ पे मत चलो, आगे। अपना इसमें नहीं है क्या? बैठ जा। अरे अपना इसमें नहीं है। चलो चलो। अरे तुझे आ जाओ। ये रे दो। अरे इधर आ जाओ। आपकी फैमिली को बुला लो ना, इधर ही आ गई ना। इसमें नहीं बैठना रहेगा। चलो हम लोग इधर बैठ गए वो ग्रुप के साथ। आ जाओ। पहले भी बना था। पीछे जाए, 3 नंबर है। हाँ 3 है, 3 हो सकता है, 3 हो सकता है। सीट लेके जाइए। हमारा पियो, अरे आओ ना इसमें। ये रहा सीट खाली है इसमें।
अरे मैं तो तुम्हारी फोटो ले रहा था। आ जाओ आ जाओ। बस हो गया। चलो चलो इधर से चलो इधर से। रुको अरे उसके हाथ में लगाओ। टच नहीं करना बिल्कुल। घंटी घंटी लालटेन और वो घंटी बजने के पहले ऐसे बजा देते घंटी। हाथ में लगाओ इनके, पुलिस पकड़ ले जाएगी नहीं। इसको लास्ट में देखो, इसको देखो। चलो ऐसे पटरी थी पहले, छोटी छोटी, पहले छोटी छोटी पटरी थी। एक ऐसे मैं दिखा रही हूँ, तुम ऐसे फोटो खींचो ना मेरी। हाँ तो वीडियो